खाली झोली दिल की हम भर ले जाएंगे, खाली झोली दिल की हम भर ले जाएंगे, खाली झोली दिल की हम भर ले जाएंगे, खाली झोली दिल की हम भर ले जाएंगे। गुरुजी तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे, गुरुजी तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे, गुरुजी तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे, गुरुजी तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे। अपनी खाली झोली हम भर ले जाएंगे, अपनी खाली झोली हम भर ले जाएंगे, अपनी खाली झोली हम भर ले जाएंगे, अपनी खाली झोली हम भर ले जाएंगे। गुरुजी तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे, गुरुजी तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे। देखिए ना, आज ध्रुव जी के जीवन में ठाकुर जी का प्रवेश हुआ तो गुरु कृपा, परीक्षित जी को भागवत का रस देने आए तो गुरु कृपा, शौनक ऋषियों पर कृपा हुई तो गुरु की कृपा, और जड़ भरत जी महाराज को भी वहां मृग का संग करके भूल गए। एक मृगा के संग ते भरत धरी मृग दे, तुलसी उनकी कौन गति जो घर घर करत सने, पर फिर ब्राह्मण बनकर आए, फिर आए, फिर गुरु कृपा से झोली को भर लिया, फिर भर। और इसी कलिकाल के परम भक्त संत श्री चोखा मेला जी, संत श्री चोखा मेला जी पंडरीनाथ गए महाराज, पंडरपुर महाराज, एक ब्राह्मण दंपत्ति आम लेकर जा रही थी ठाकुर जी को भोग लगाने आम, तो मार्ग में एक महात्मा मिल गए, कहता है बोले मुझे कुछ पाना है। उन्होंने कहा कोई बात नहीं, संत ब्राह्मणों में कोई भेद नहीं है, पाओ। वो पाते जाए, जब पा के जो पंडित जी की पंडितानी थी वो गुठली उसकी झोली में डालते जाए। अच्छा आजकल का कोई होता तो लड़ बैठता, और भगवान पंडरीनाथ वो चौंक कर डालते जाए, और सारे आम जब पाली और वो जब चल दिए तो पीछे धर्म पत्नी की गोद में एकदम वजन आया। उसने कहा इतना वजन कहाँ से आया, मेरी गोद में इतना वजन कहाँ से आ गया। जो वजन देखा तो उन्होंने देखा तो जहाँ आम की गुठली थी वो आम की गुठली नहीं है, वो बच्चा वो बालक। घबराई, बोले ऐसा नहीं हो, पति अभी क्या कहेंगे। बालक को एक तरफ छोड़ा और चल दिए, और वो जो बालक को छोड़ा फिर उसको एक मुस्लिम दंपत्ति ने पाला, और उसी का नाम हुआ चौंक कर जन्म हुआ था, इसलिए नाम पड़ गया संत श्री चोखा मेला। कैसे भरे, बोले गुरु की कृपा से, जिनके यहाँ आम खाने भगवान पंडरीनाथ आए थे, इसलिए भाई गुरु की कृपा है तब आप और हम यहाँ बैठे हैं, इसलिए दोनों ताली सेवा करते हैं। सदगुरुदेव भगवान की। एक विनती मेरी है सुन लेना नाथ मेरे, एक विनती मेरी है सुन लेना नाथ मेरे, एक विनती मेरी है सुन लेना नाथ मेरे, एक विनती मेरी है सुन लेना नाथ मेरे। जन्म जन्म प्रभु जी मैं साथ रहूं तेरे, जन्म जन्म प्रभु जी मैं साथ रहूं तेरे, जन्म जन्म प्रभु जी तुम रहना साथ मेरे, ओ जन्म जन्म प्रभु जी तुम रहना साथ मेरे। जब साथ आपका होगा हम नहीं घबराएंगे, जब साथ आपका होगा हम नहीं घबराएंगे, जब साथ आपका होगा हम नहीं घबराएंगे, जब साथ आपका होगा हम नहीं घबराएंगे। तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे, तुम जितना ठुकराओगे
खाली झोली दिल की हम भर ले जाएंगे। अरे खाली झोली दिल की हम भर ले जाएंगे। अपनी खाली झोली हम भर ले जाएंगे। अपनी खाली झोली हम भर ले जाएंगे। गुरु जी तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे। गुरु जी तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे। सद्गुरुदेव भगवान की, भागवत भगवान की। बातें करनी थी कर लेते तो अच्छा। कुछ बातें करनी थी कर लेते तो अच्छा। कुछ बातें करनी थी कर लेते तो अच्छा। कुछ बातें करनी थी कर लेते तो अच्छा। क्यों देर लगाते हो क्या प्रेम नहीं सच्चा। क्यों देर लगाते हो क्या प्रेम नहीं सच्चा। जब दर्श आपका होगा हम तब घर जाएंगे। जब दर्श आपका होगा हम जब घर जाएंगे। जब दर्श तुम्हारा होगा हम तब घर जाएंगे। जब दर्श तुम्हारा होगा हम जब घर जाएंगे। तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे। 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 खाली झोली दिल की हम भर ले जाएंगे। खाली झोली दिल की हम भर ले जाएंगे। खाली झोली अपनी हम भर ले जाएंगे। खाली झोली अपनी हम भर ले जाएंगे। तुम जितना ठुकराओगे हम उतना आएंगे। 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 तुम जितना ठुकराओगे